आ, सखी वन स्टॉप सेंटर आ, का बेसिक पर्पज़ हमारा था इन डिस्ट्रिक्ट क्योंकि जो वन स्टॉप सेंटर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की स्कीम के अंदर बने हुए हैं तो जो विक्टिम्स हैं उनसे बात करके समझ आया कि पर्पज़ और इंटेंट जिसके लिए वो बने हुए हैं वो फुलफिल नहीं हो पा रहा है आ, जो विक्टिम्स हैं वो वन स्टॉप सेंटर में आते हैं वहाँ से उन्हें पुलिस या मेडिकल या किसी भी राहत के लिए आगे रे, रेफर कर दिया जाता है एंड देन दे रन फ्रॉम वन ऑफिस टू अनदर दूसरा देखने में ये आया है कि जो विक्टिम्स होते हैं वो फाइनेंशियली इतनी स्ट्रांग नहीं होती कुछ केसेस में लिटरेट uh, नहीं होते कि वो इतना मल्टीपल कम्बरसम प्रोसेस सस्टेन कर पाए और इवेंचुअली जो उसका आउटकम होता है वो कॉम्प्रोमाइज होता है एंड देन दे एंटर इन टू देट विशियस साइकिल अगेन इसलिए इस इनिशिएटिव का पर्पज ये था कि एक पोर्टल जिसके माध्यम से अगर कोई लेडी या कोई भी वलनरेबल सेक्शन बच्चा बुजुर्ग वन स्टॉप सेंटर आ रहे हैं तो वहीं बैठ के जस्ट विद अ क्लिक ऑफ बटन उनकी जो जो ग्रीवेंसेज जो जो सपोर्ट उन्हें चाहिए चाहे राशन हो चाहे इंटरमीडिएट स्टे का हो गया हो गया बच्चों की स्पॉन्सरशिप एजुकेशन खुद की स्किल ट्रेनिंग मेडिकल रिलेटेड फैसिलिटी और पुलिस रिलेटेड मसले साथ ही साथ डालसा के साथ लीगल असिस्टेंस भी उनको एक ही क्लिक ऑफ बटन से मिल जाए दूसरा जो दूसरा पड़ा पड़ाव इसका हमने किया था उसमें हमारी कोशिश थी कि कुछ ऐसे केसेस ध्यान में आए जो डिस्ट्रेस कॉल्स आती थी जो वन स्टॉप सेंटर तक भी नहीं आ सकते जिनको हो सकता है रेस्क्यू करने की जरूरत पड़े या फिर Uh, कहीं ना कहीं ऐसे हीनियस क्राइम्स जो कि रिपोर्ट नहीं हो रहे थे तो जस्ट विद अ क्लिक ऑफ बटन या फिर एसओएस फैसिलिटी के थ्रू लोकेशन उनकी ट्रैक हो सके ताकि इमीडिएट वहीं से ऑटोमेटिक कंप्लेंट रजिस्टर हो जाए जिसके करके हमें एक ये भी देखने को मिला कि कुछ रिमोट लोकेशंस आई जहां पे फील्ड विजिट्स या फील्ड फंक्शनरी भेज के भी केसेस रेस्क्यू किए गए तो हमारी सारी कोशिश यही है कि इसको ट्रू स्पिरिट में एक वन स्टॉप हैसल फ्री सेंटर बनाया जाए जो कि विक्टिम्स की प्रॉब्लम का सोल्यूशन तो दे पर उसके साथ साथ उन्हें एम्पावर करे कि वो खुद सेल्फ सस्टेनेबल हो के आगे सोसाइटी में एक प्राउड जिंदगी जी सके फाइनेंशियली स्ट्रांग बन सके और उस विशेष साइकिल से बाहर निकल सके मैं पटियाला ज़िला भी रहने वाली हूँ मेरे घर अज तो, तो दो साल पहल मारके घरों कट दिता गया बहुत ज़्यादा मेरे सट्टा मारिया मैं इतने माता कौशलिया अपना दाखिल हुई इतों मैनू डॉक्टर ने मैं वन स्टॉप दफ् बारे दस्या वन स्टॉप दफ्तर आ के मैनू सहायता मिली पेटिया तो वे मेरी इन्होंने मदद करी मैनू बहुत सहारा मिले इतों इन्हों मैनू डॉक्टरी मैडिकल करवाया ਮੈਨੂੰ ਕਾਂਟਿਨ ਦਾ ਕੱਪੜੇ ਲੀਰੇ ਦਾ ਸਾਰਾ ਇੱਥੇ ਮੈਨੂੰ ਸਹਾਵਾ ਦਿੱਤਾ 3-4 ਦਿਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਤੇ ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮੇਰੇ ਮਾਪਿਆਂ ਨੂੰ ਬੁਲਾ ਕੇ ਮੇਰੇ ਸਹੁਰੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਠੇਕੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਬੁਲਾ ਕੇ ਸਮਝੌਤਾ ਕਰਾਇਆ ਸੱਜਿਆ ਮੇਰੇ ਕੋਲੇ 9 ਸਾਲ ਦਾ ਇੱਕ ਬੱਚਾ ਅੱਜ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਪਰਿਵਾਰ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਰਹੀ ਹਾਂ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਵੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਅੱਜ ਮੈਨੂੰ ਇੱਥੇ ਪੁਲਿਸ ਸਹਾਤਾ ਮਿਲੀ ਡਾਕਟਰੀ ਸਹਾਤਾ ਮਿਲੀ ਮੇਰਾ ਸਾਰਾ ਮੈਡੀਕਲ ਕਰਵਾਇਆ ਗਿਆ ਤੇ ਮੇਰੇ ਸਾਰੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਬੁਲਾ ਕੇ ਸਮਝਾਇਆ ਗਿਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ ਕਿ ਵੀ ਅੱਗੇ ਤੋਂ ਕੁੱਟ ਮਾਰ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਹੈਗੀ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਹੁਣ ਬਰਨ ਸਟਾਕ ਦਫ਼ਤਰ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਮਹੀਨੇ ਬਾਅਦ ਫੋਨ ਜਾਂਦਾ ਫੋਨ ਕਰਕੇ ਮੈਨੂੰ ਪੁੱਛਦੇ ਨੇ ਵੀ ਠੀਕ ਠਾਕ ਆ ਵਧੀਆ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਟੁਕ ਮਾਰਤ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੇ ਸਹੀ ਰਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿੰਨਾਂ ਦਾ ਮੈਨੂੰ ਪੁੱਛਦਾ ਸੀ ਕਿ ਕੀ ਜਾਰੀ ਆ मैं होर भी भैनों को बेनती करती हाँ कि कोई भी अपने घर परिवार तो कोई भी किस तरह की परेशानी आता इस दफ्तर तो बच्चे अपनी शिकायत दर्ज करवा सक इत पूरी सहायता मिलेगी मैं इतना सहायता ग्रुप न जोड़िया गया है ताकि मैं इतने काम कर सका कम करके अपने बच्चे पाल सक अपने परिवार की सहायता कर सकता वन स्टाफ दफ्तर की बहुत ज्यादा धनवादी हाँ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮੇਰਾ ਪਰਿਵਾਰ ਵਸਾਇਆ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਵਸਾਇਆ ਗਿਆ